हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू किचन एक्सपर्ट। मैं कोमल वर्मा आपका स्वागत करती हूँ। ये बेडरूम हमने डिजाइन किया है, जिसके बेड के बॉक्स हम इंस्टॉल कर चुके हैं। इस बेड में हम सिंगल ड्रॉर एंड हाइड्रोलिक स्टोरेज प्रोवाइड कर रहे हैं। इन बॉक्सेस को लगाने में हमें 4 से भी कम घंटे लगे, क्योंकि हम फैक्ट्री फिनिश मटेरियल में ही डील करते हैं। इस बेडरूम में हमें वॉल डिजाइनिंग, चारकोल शीट, यूवी पैनल के साथ साथ और भी बहुत काम करने हैं। जैसे जैसे अपडेट होता रहेगा हम आपको बताते रहेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग।